बेटी चोद के नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। सबका पढ़ाई लिखाई जो है स्टूडेंट्स सब खाली छोड़ी बटाता है नहीं है कि नहीं है? जितना स्टूडेंट है वो बताइए, कोई पढ़ता है? सब लोग खाली छोड़ी बटाता है। तो इसमें सरकार ओ भाई, मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक। बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है, उसके धंधे के बारे में कुछ समझे दया? हाँ सर, इसका मतलब है इसका मतलब है अरे साला तुम लोग पागल है क्या? पागल है तुम लोग? कौन है? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।